क्या हो अगर तुम कुछ महीने एक नए शहर में समय बिता अपने घर जाओ तो। हेलो, मेरा नाम है विवेक। फाइनली आज मैं जाने वाला कई महीनों तक बिलासपुर शहर में रहकर अपने रायगढ़ शहर की ओर। और क्या आपने कभी महसूस किया है अपने गांव घर गलियों से दूर रहकर क्या होता है? तुमने किया है तो कमेंट में मुझे भी बताना। और भाइयों, मुझे तो घर जाने एक अलग ही एक्साइटमेंट होती है। अभी दिवाली के इस समय मेरे साथ ही साथ ऐसे बहुत सारे लोग उस ट्रेन का इंतजार में होते हैं जो सभी को उनके शहरों तक पहुँचाने में सहयोग करे। और फिर आती है हमारी ट्रेन जिसमें बैठकर हम अपने शहर रायगढ़ पहुँचते हैं। और यहाँ की चमक आपको सड़कों से ही पता चल रहा होगा। हैप्पी दिवाली एवरीवन।